लेक्सिस IS 300 250, इसमें एक कॉमन मसला आता है, चेक इंजन लाइट भी नहीं आता और बैटरी लाइट भी नहीं आता क्लस्टर के अंदर, और गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट नहीं होता। तो इसमें एक कॉमन मसला आता है इसका फ्यूल प्रेशर सेंसर। फ्यूल प्रेशर सेंसर ये इसका बहुत कॉमन फेलियर है। कभी भी अगर ये गाड़ी में ये मसला आए, गाड़ी स्टार्ट ना हो, तो आपने सिंपली इसको डिस्कनेक्ट करना है वायर को। ये 3 वायर का फ्यूल प्रेशर सेंसर है। अगर इसके डिस्कनेक्ट करने से इंजन लाइट आ जाता है और गाड़ी स्टार्ट हो जाती है, तो आपने इसको चेंज करना है। ये बिल्कुल कॉमन फेलियर है, 90% गाड़ी का अंदर यही शॉर्ट होता है। IS 250, IS 300, ISF, ये इसका कॉमन फॉल्ट है। तो इस वीडियो में मैं दिखाता हूँ, ये शॉर्ट हो जाता है। ये 3 पिन का है, 5 वोल्ट इसमें आता है, ग्राउंड आता है और सिग्नल। तो इसमें जो 5 वोल्ट है ये ग्राउंड के साथ शॉर्ट हो जाता है। ये फ्यूल प्रेशर सेंसर है, तो ये शॉर्ट हो जाता है और ये मसला आ जाता है गाड़ी में। तो अभी गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट हो गया है। इसका मसला था, ये देख सकते हैं, ये अंदर से फट गया है, शॉर्ट हो गया है। इसमें अक्सर मसला आता है, गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट नहीं होता, सब सिस्टम डेड हो जाता है, ना कम्युनिकेशन आता है। कंप्यूटर में चेक कर सकते हैं, इसके अंदर से भी ये डायग्नोज नहीं होता ये फॉल्ट।